दोस्तों आज इस ब्लूटूथ में ये प्रॉब्लम आ रहा है कि एक साइड इसका बज रहा है, एक साइड नहीं बज रहा। तो आप बिल्कुल आसान तरीके से कैसे जो है इसको जो है रिपेयर कर सकते हैं, वो मैं तरीका आपको बताऊंगा। तो देखिए ब्लूटूथ ऑन हो रहा है और ये कनेक्ट भी हो गया है, ठीक है। ये देखिए आवाज़ कर रहा है, ये देखिए। ठीक है, एक साइड बज रहा है, एक साइड नहीं बज रहा। तो इसमें ये वाला भी नहीं बज रहा था तो मैंने इसको रिपेयर किया है। तो ये वाला भी नहीं बज रहा, तो इसको बिल्कुल आसान तरीके से देखिए कैसे रिपेयर कर सकते हैं घर पे ही। तो आपको पता चल रहा होगा कि देखिए यहाँ पे जो है ये वाला तार कटा हुआ है, ठीक है। ये देखिए ये वाला तार कटा हुआ है, ठीक है। ये देखिए ऐसे लूज़ हो गया है, ठीक है। इसको खोलने के लिए इस तरह से आप नाखून का या फिर किसी भी ट्यूज़र का यूज़ करके आप इस तरह से खोल सकते हैं। तो ये देखिए खोल दिया मैंने। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे दो वायर इस तरह से लगा हुआ है, ये बैटरी का है और ये इसका है, स्पीकर का है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि स्पीकर का जो वायर है इसको हम निकाल लेंगे। ठीक है, स्पीकर का वायर को निकालने के बाद हम यहाँ मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि इस पर क्या रीडिंग आ रहा है। अगर मल्टीमीटर नहीं है फिर भी आपको कैसे उसको सिर्फ काट के जोड़ लेना है अंदाज़ा से, तो हो जाएगा। और मल्टीमीटर है तो बहुत बढ़िया है। देखिए यहाँ पे अभी देखिए कोई बीप का साउंड नहीं आ रहा। ये देखिए बीप का साउंड नहीं आ रहा, मतलब ये तार कहीं कटा हुआ है, ठीक है। अगर स्पीकर आपका ओके रहता है तो ये बीप का साउंड आएगा। तो हम क्या करेंगे, आपको लग रहा है यहाँ तक ये तार कटा हुआ है, देखिए तार रेड वाला कटा हुआ है। तो हम इसको थोड़ा सा दूर से काट लेते हैं। और दूर से काटने के बाद जो है हम यहाँ पे इस तरह से इसको निकाल लेते हैं, ठीक है। देखिए निकालने के बाद क्या करेंगे, हम हल्का सा पेस्ट लगा लेंगे। ये देखिए पेस्ट लगाने से क्या होगा कि सोल्डिंग आपको बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे हम इस तरह से इसको ठीक है, इस तरह से मैंने सोल्ड कर लिया। अभी देखिए इसमें बीप का साउंड आ जाएगा, मतलब आपका जो है स्पीकर ओके हो जाएगा। ये देखिए बीप का साउंड आ रहा, मतलब जो है आपका ये वायर जो कटा हुआ जहाँ तक था वहाँ तक मैंने निकाल दिया है। और हम फिर से जो है इसको यहाँ पे सोल्ड कर देंगे। बस इतना ही करना है, आपका जो ब्लूटूथ ठीक हो जाएगा। आप घर पे ही ठीक कर सकते हैं। तो ये वाला जो है वाइट वाला उसको माइनस में लगाना है और जो रेड वाला है उसको पॉजिटिव पे लगाना है, ठीक है। लग गया है। अभी मैं आप लोग को यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ। देखिए ब्लूटूथ ठीक हो गया है।